નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશનમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ આઠ વિષય હિન્દી નો પાર્ટ બે નું સાથે સોલ્યુશનની ચર્ચા કરીશું જો તમે ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરજો જેથી આવી તમામ માહિતી મળતી રહે પ્રશ્ન એક દે ગયે શબ્દકો શબ્દકોષ કે ક્રમને લખીએ અભિવાદન અભ્યાસ चिराग प्रगति महकना विनय शायर संग्राम संध्या हमदर्द प्रश्न दे, इस पाठ में आए प्रशासकीय शब्दों की सूची बनाए उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए अधीक्षक मैं थाने में जाकर अधिक्षक से मिला प्रयाग फिल्म में प्रभाग को आज था આગળ વધારતા પહેલા આપની એપ્લિકેશન ની માહિતી લઈ પ્લે સ્ટોર માં જઈને વેટ ડિજિટલ એજ્યુકેશન એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરી શકો છો ત્યારબાદ તેમાં મોબાઈલ નંબર ડાયલ કરી આપ્યા બાદ

तरण नीचे दिए गए विशेषणों का प्रयोग करके में प्रयोग कीजिए दयावान राजा बहुत दयावान था मूल्यवान समय सबसे मूल्यवान वस्तु है कृपालु संत कृपालु होते हैं थोड़ा सा दाल में थोड़ा सा नमक ज्यादा है पांचवो अच्छा मोहन एक अच्छा लड़का है छठो सुंदर उद्यान में सुंदर फूल खिले हैं प्रिय गुलाब मेरा प्रिय पुष्प है प्रश्न चार दिए गए परिच्छेद को हिंदी में अनुवादन कीजिए हिरण नदी की पश्चिम की तरह सूरज दादा विदा ले रहे हैं संध्या के समय पक्षियों की टोलियाँ अपने घोसले की ओर उड़ रही हैं भैंसों का झुंड और गायों का समूह अपने मालिक के घर की तरफ लौट रहा है उस समय रिंजिन रिंजिन वर्षा शुरू हुई है लोग असह्य गर्मी की पीड़ा से मुक्ति का आनंद ले रहे हैं केवल मनुष्य ही नहीं पशु पंखी और जीव जंतु भी शांति का अनुभव करने लगे हैं प्रश्न पांच अपूर्ण कहानी को पूर्ण कीजिए एक गांव था उस गांव में एक गरीब किसान रहता था उनके दो बेटे थे बड़े बेटे का नाम रामू और छोटे बेटे का नाम श्याम लखन रामू को खेल कूद का शौक था उसे निशानेबाजी में भी बहुत रुचि थी बड़ा होकर वह भारतीय सेना में भर्ती हो गया छोटे बेटे लखन को खेती बारी का शौक था उसने खेती की जिम्मेदारी संभाली और एक समृद्ध किसान बन गया भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ रामू ने बड़ी बहादुरी दिखाई उन्हें दुश्मन के छक्के छोड़े लड़ाई खत्म होने पर सरकार ने भी उसे वेद चक्र प्रदान किया सेना में उस उच्चा प्रदान किया अब किसान बहुत खुश हुआ उसके बेटों ने जय जवान जय किसान का नारा सार्थक कर दिखाया थैंक यू